Hi everyone, this is your English educator Nidhi Arora. Welcome to the session. Now today's topic is going to be all about Bipin Chaudhary's Lapse of Memory Part 2. Okay, so that's what today's topic is all about. But before proceeding, let me just notify that I am live, audible and visible all at the same time. Okay, so quickly people, you've got to tell me that I'm live and you all can hear me pretty loud and clear. Okay, would you do that for me? Just do me a quick favor. Okay, yes, I think I am live because I for one can see and listen to myself very, very precisely and articulately. Okay, so yes, here is what the topic is all about. As I've already told you, now let's just dive into the topic. Now, before delving into some concepts and logics and, you know, some building facts, I would love for you to walk around our today's agenda, okay? Aaj ka agenda kya hoga bacha? What will we learn today? Today, we are going to be discussing about the chapter through and through. Jo bhi part 2 mein hoga na, wo sab kuch hum discuss karenge. Kaise karenge? Word to word explanation ke saath, line by line explanation ke saath, uske word meaning ke saath. Part 2 ka jitna bhi uske andar involvement hoega. Okay, now before diving into the very topic, let me just walk you through around some of the latest and intriguing features on Unacademy. Okay, so to speak so highly of its features, let me just walk you through around some latest things about Unacademy Subscription Plus. That in case if you happen to bump into our Unacademy Plus subscription channel, then do not forget to apply this single most code. The code reads NIDHI01. Okay, through this code you can avail any of the plans at flat 10% off Bachabadi, and you can easily ace your school exams with Unacademy, right? Chalo, let's just begin. Let's just start up with the show. And I know for a fact that some of you are not so well versed of this educator of yours. So let me take this time out. Let me just take this plunge to be the icebreaker for the time being, for the starters. And meanwhile, I will just give in my introduction to you just so you could be more familiarized with me and myself. And meanwhile, I'd love to hear more from you as well, okay? Just let me know all the more things that you love and that you swear by about you, okay? So here is what my introduction looks like. As I've already told you that my name is Nidhi Arora. In case if you didn't hear me fine, then hear me out for once more. Now, I am your English educator on Unacademy, India's largest learning platform. Ye bhi maine bata diya hai, but apart from my name, I have to tell you about my past experiences and my endeavors and my achievements and my accomplishments, yada yada. Okay, so I've been in education sector, education space, as you may like to call it, for quite a good while now. And in all my years of teaching, in all of my experience in teaching, I have successfully mentored more than 5,000 students till date. And like, I've legit coached people and students who were SSC and NDA aspirants to from dealing with such strata of students to dealing and handling children like such, students like such who have been fighting for their CBSE and state board examinations as well. Okay, now apart from that, speaking of my own self, I'm an Inspire scholar, a NET LS qualified, and I've written GMAT as well. Now I have done my graduation in chemistry from Hansraj College, Delhi University, and I've also done my post graduation from Jamia Hamdard. Okay, so that's pretty much about myself. In case if you are more intrigued to know about me, myself, or my history, then you've got to stick by the session, okay? In order to know some of the insights and interesting answers, right? Chalo, abhi aage badhne se pehle bicha, main aapko kuch cheeze batana chahungi like that has been lately launched on Unacademy, okay? So just hear me out properly and carefully, because ye jo sare features hai na, ye aapko Unacademy learning app par milenge. राइट तो हमारा जो पहला फीचर है, फीचर नंबर वन, इज नेम्ड बाय बग्स बाउंटी फीचर.
नाउ व्हाट इज बग्स बाउंटी, क्या होता है ये बग क्या होता है, कोई दिक्कत हो जाती है ना, जैसे कि बग हो गया यार कुछ, ये आईफोन में एक बग आ गया, ऐसा हम बोल देते हैं ना. सो दैट्स लाइक लाइक वाइज पैरेलली हम यहाँ पे भी अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे बग देखते हैं जो क्रिएटर्स, एजुकेटर्स और एक्सपर्ट्स के थ्रू क्रिएट किया जाता है, बनाया जाता है. अब इसमें आपके आपका क्या रोल है बेसिकली, एजुकेटर्स ने कोई जो है बग किया, कोई दिक्कत करी, सो नाउ इज़ योर अपॉर्चुनिटी, लाइक नाउ इज़ योर मोमेंट टू शो योर सास, एंड इट्स एन अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल यू लर्नर्स बेसिकली दैट यू कैन रिपोर्ट एनी ऑफ द कॉन्टेंट दैट यू मे विच यू मे फाइंड इन अप्रोप्रिएट एज पर नॉर्म्स एंड लॉज. एंड इफ़ यू फाइंड एनी ऑफ द कॉन्टेंट, इन केस इफ़ यू फाइंड एनी ऑफ द कॉन्टेंट विच हैज़ बीन करेक्टली और राइटली सेड और स्पोकन इन अ वेल पुट टुगेदर लैंग्वेज एज पर यू और एज पर नॉर्म्स एंड यू नो बाइलिंगुअल लॉज, then you can be, you could be the first one to report that particular issue and claim your prize as well, okay? So here, with like this process, we are trying to kill two birds with single stone. As to how, that like we are just rectifying somebody, we are just correcting and you know, redoing someone else's mistakes, undoing someone else's mistakes, and not just that, we are acclaimed of our rewards as well. So just win a chance, you may try your luck and win exciting rewards that An Academy has in store for you. Now आपको क्या करना है उसके लिए, जो report है ना, अगर आपको कोई भी content को report करना है तो उसके लिए जो description में link है उस वहाँ से आप form click कर सकते हो, वहाँ पर आपको form मिल जाएगा and from there and then you can just report any of the contents, okay? चलो another feature number two that I'd like to sprinkle my elaboration on is ask a doubt part. ये ask a doubt feature है basically. What is this ask a doubt? Ask a doubt feature में हम लोग ना अपने unlimited doubts पूछ सकते हैं unlimited An Academy learning app पे. आप किसी भी टाइम पे किसी भी नूक एंड कॉर्नर से जो है अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हो. आपको हाई क्वालिटी वीडियो की एक्सेसिबिलिटी मिलेगी, वीडियो सॉल्यूशंस मिलेंगे आपको विद योर डिजायर्ड एंड डेजिग्नेटेड आंसर्स बोथ इन हिंदी एज वेल एज इन इंग्लिश. आपको एग्जैक्ट मैचेस ऑफ क्वेश्चंस भी मिलेंगे, आपको इंस्टेंट और एक्यूरेट सॉल्यूशंस मिलेंगे लाखों क्वेश्चंस के, और आपको आपकी होमवर्क में भी असिस्टेंस मिलेगी यानी कि हेल्प मिलेगी. नाउ हाउ टू आस्क अ डाउट में हम लोग ना कुछ प्रोसीजर को फॉलो करते हैं अगर आपको An Academy लर्निंग ऐप पे अपने डाउट्स पूछने हैं, सो फील फ्री टू डू दैट. अब हमारे पास में कुछ स्टेप्स हैं, जैसे कि स्टेप नंबर वन ये कहता है कि An Academy लर्निंग ऐप को, यहाँ पे मेंशन नहीं है बट आई मस्ट टेल यू दैट यू गॉट टू इंस्टॉल एंड डाउनलोड द An Academy लर्निंग ऐप, वो आपके पास फॉरमोस्ट स्टेप है. उसके अलावा आपको एक्सेसिबिलिटी नहीं मिलेगी, बट येस अदर देन दैट आपको क्या करना है बेटा, आस्क अ डाउट पे जाना है, जो आपकी आधार कार्ड नॉट सो आधार कार्ड लुकिंग वाली जो फोटो है आपकी प्रोफाइल है, आफ्टर यू हैव लॉग्ड इन एंड यू नो फिल्ड अप ऑल द रिचुअल्स दैट इज रिक्वायर्ड इन ऑर्डर टू बी अ मेंबर ऑफ An Academy लर्निंग ऐप. आपको क्या करना है फटाफट से करना है, एंड दिस द होल प्रोसेस इज एब्सोल्यूटली फॉर फ्री, यू आर नॉट एट ऑल चार्ज्ड इवन अ सिंगल पेनी आउट ऑफ इट, ओके. तो यहाँ पे आपको क्या करना है, An Academy आस्क डाउट पे जाओगे, प्रोफाइल पिक्चर के नीचे सी अंडरनीथ योर प्रोफाइल पिक्चर आपको आस्क डाउट दिख रहा होगा आराम से. आफ्टर दैट आइदर यू टेक अ फोटो ऑफ योर यू नो पर्टिकुलर डाउट, जो भी बुक से आपका डाउट है, या फिर आई और यू हैव चोजन इट फ्रॉम योर गैलरी ऑलरेडी, ओके. हियर मी आउट प्रॉपरली, आपने जैसे ही उस क्वेश्चन को क्लिक करा उस क्वेश्चन को क्रॉप कर दो, चमका दो अच्छे से, जैसे मैम के बाद आपको चमक जाती है ना, या नहीं भी चमक जाती है बट हमें क्वेश्चन को चमका देना है. उसके बाद क्या करना है, कुछ नहीं करना, सिंपली हमें उसे पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंडर कैटेगराइज करना है, ओके. आफ्टर दैट सिट बैक रिलैक्स हैंग इन देयर एंड यू विल बी प्रोवाइडेड विद टॉप नॉट सॉल्यूशंस बाय आवर एक्सपर्ट्स. किसी भी टाइप का सॉल्यूशन आपको मिलेगा. एक और बात बतानी थी, यह An Academy लर्निंग ऐप से रिलेटेड है. An Academy कॉम्बैट स्कॉलरशिप के लिए, कॉम्बैट चैलेंज स्कॉलरशिप के लिए फटाक से अपने आप को इनरोल करो, ठीक है. आई विल गिव यू अबाउट लाइक 20 to 30 seconds और सो एंड जस्ट इनरोल योर सेल्फ राइट अवे. या An Academy कॉम्बैट स्कॉलरशिप टेस्ट में क्या करना होता है बेटा, आपको आपको स्कॉलरशिप जो है 1 crore तक की मिलेगी. 30 questions 45 minutes में मिल सकते हैं, मिलेंगे ही बेसिकली. टेस्ट जो है आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा. फ्री लाइव टेस्ट है एंड्रॉयड में, जिसमें मतलब इतनी मैसिव अमाउंट मिल रही है, आपको क्या दिक्कत है, बस पढ़कर ही आना है.
get, you know, prep, be prepped for the test and just be a more disciplined. Is discipline ko follow karoge, just be at it and keep at it, and you got this already. Okay, 15th August ko, yani ki swatantrata divas wale din hamara jo test hai wo 12 pm pe, like so the test commencement timing will be at 12 pm. ये जो अनअकैडमी कॉम्बैट चैलेंज है ना, इसमें आपको बहुत मतलब चांसेस हैं कि आपको भारी से भारी ऑफर मिलेगा, और देश के लिए सबसे बड़ा प्राइज यही होएगा जब आप इस कॉम्बैट स्कॉलरशिप को जीत जाओगे. ओके, सो ऑल द बेस्ट टू यू गाइज, माय हार्टिएस्ट विशेस आर विथ यू, एंड मे द बेस्ट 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 पार्टिसिपेंट विन. ओके, चलो अब आगे चलते हैं, हम बात कर लेते हैं अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन के फीचर्स की, क्योंकि यार बहुत सारे बच्चे हैं उनसे ना एकदम एग्जैक्ट इंटरेक्शन नहीं हो पाती है, बट दे आर रियली हैविंग, यू नो, दे आर बीइंग डबली माइंडेड एट द मोमेंट, क्योंकि उन्हें लग रहा है यार वी हैव ऑलवेज इन ऑल आर लाइव्स, आपकी गलती नहीं है, इन ऑल आर लाइव्स एज वेल वी हैव बीन डिपेंडेंट एंड वी हैव बीन रिलाइंग ऑन ऑफलाइन कोचिंग्स एंड ट्यूशंस, बट नाउ इज नॉट द केस, नाउ इज नॉट द टाइम टू डू सो. ओके, अब इन ऑर्डर टू eradicate that, in order to, you know, have something in its substitution, but in fact better than that, Unacademy has got you covered. Unacademy has brought you a total full-fledged one-stop solution for you guys, jisme ki, wherein what you could do basically is you could just learn your live classes from your own comfort zones. Okay, aapko tuition aur coaching pe gediya nahi marni hai scooty aur bike ghuma ke, theek hai, itna fuel ki bachat karo, ghar pe baith ke aaram se aapko comfort zone pe apni classes mil rahi hain, unlimited courses mil rahe hain aapko, yaar matlab jitne bhi courses jo aapko lagta hai YouTube pe ya fir special pe logged hai, wo aapko plus पे जाके अनलॉक्ड मिल रहे हैं. ठीक है, अगर आपको लगता है कोई भी पर्टिकुलर टॉपिक आपको किसी एजुकेटर का ज़्यादा पसंद है वर्सेस एक चैप्टर दूसरा चैप्टर आपको किसी और एजुकेटर का, तो सो नाउ इज द टाइम दैट यू विल बी प्रोवाइडेड विद ऑल द फैसिलिटीज़. ओके, आपको सारी एमिनिटीज़ प्रोवाइड की जा रही है, यू विल बी फिल्ड, यू वॉन्ट बी, यू नो, कमिंग आउट ऑफ द कोर्स एम्प्टी स्टमक, यू इट वॉन्ट बी द केस विद यू. ठीक है बेटा, अब जो है आपको ना रेगुलर डाउट क्लियरिंग क्वेश्चन आंसर सेशंस भी होंगे, आप अपने एजुकेटर से जी भर के फील फ्री टू आस्क एनी काइंड ऑफ क्वेश्चंस विद देम, प्रोवाइडेड दैट द क्वेश्चन शुड बी, यू नो, रेफरेंस रिलेटेड, कॉन्टेक्स्ट से रिलेटेड होना चाहिए, इन रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट. अब उसके बाद आपको एग्जॉस्टिव सिलेबस की कवरेज से भी ज़्यादा परेशान नहीं होना है, ई बुक्स आपको PDF की फॉर्म में प्रोवाइड कराई जाएंगी. ओके, मेंटोरशिप गाइडेंस, डेली डोज ऑफ कैप्सूल, सब कुछ दिया जाएगा, लाइव टेस्ट सीरीज भी होंगी जिसमें आपकी लाइव क्विजेज, डेली MCQs, वीकली मॉक टेस्ट सीरीज, DPP सब्जेक्टिव, सब कुछ, एवरीथिंग विल बी मेड अवेलेबल टू यू. बच्चा पढ़ी, ओके, now what you need to do is just go through these, you know, pricing, ye jo pricing ki list hai na, isko go through karo, aaram se dekh lo, chahe usko din mein 10 baar dekho, aur apni tuitions aur coaching ki fees se compare kar lena. The packs are available at highly nominal prices, bahut hi zyada pocket friendly hai aapke, aur howsoever way your parents' pocket allows you to fund and, you know, help in your academics, you may proceed with that very course. आप 6 months से स्टार्ट कर सकते हो ट्रायल बेसिस पे, देर इज़ एब्सोल्युटली नो प्रेशर फ्रॉम योर एजुकेटर साइड, बट लाइक दिस इज़ द लीस्ट यू कुड डू एंड दिस इज़ द मोस्ट यू कुड डू एज वेल. और क्या करना है उसके बाद, इफ़ यू रियली लाइक द प्लान देन यू मे, यू नो, चूज़ फॉर एन अपग्रेड. अब उसके बाद जैसे ही आप ये निधि 01 कोड लगाएंगे तो इसमें आपका हो जाएगा जिंगलाला. इस कोड को लगा डाला तो लाइफ हो जानी है जिंगलाला. क्यों भाई, ये कोड जो है, दिस पर्टिकुलर कोड विल स्ट्रेट अप टेक यू टू योर फ्लैट 10% ऑफ डिस्काउंट. बच्चा अगर कुछ करना है, कुछ बनना है, सो नाउ इज़ द की पॉइंट. ओके, नाउ इज़ द टाइम टू ब्रिंग इन द फ्यूल, टू फ्यूल योर एनर्जी एंड पुट इट इनटू समथिंग प्रोडक्टिव. ओके, अब होती है हमारे पास में अनअकैडमी में आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन. नाउ व्हाट डज दिस आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन से अबाउट यू, अबाउट अनअकैडमी? इट सेज अ लॉट. बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनको हमेशा से, हैज बीन बॉर्न एंड ब्रॉट अप अंडर, यू नो, स्पेशल केयर एंड, यू नो, अंडर अ सर्टेन कंड्यूसिव एनवायरमेंट एट देयर होम्स ओनली, वेर इन एवरी थिंग हैज़ बिन
provided, made available to them, and they are nurtured in a certain way. अब जो है इन बच्चों के लिए क्या है, अगर आपको private tutors की आदत रही है शुरू से ही, but this because seeing at the situation around and given the situation around at such unprecedented times, it can't be the case, okay? नाउ तो अब हम क्या कर सकते हैं, अनअकैडमी पे जो है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के थ्रू हम वन ऑन वन मेंटोरशिप कर सकते हैं. सो फॉर दोज ऑफ यू हु डोंट फाइंड ग्रुप स्टडिंग, यू नो, स्टडिंग इन ग्रुप्स कंफर्टेबल इनफ, तो आप अपने पर्सनल ट्यूशंस पे भी जा सकते हो, पर्सनल वन ऑन वन सेशन पे जा सकते हो जिसमें लाइव डाउट सॉल्विंग होगी आपकी वन ऑन वन. यू वोंट हैव टू वरी इवन अ बिट अबाउट like as to whatsoever has been running in your puzzled heads, in your muddled heads, ki koi aap pe hasega, whether you will be bogged down upon or you will be looked down upon, no, that is not going to be the case. Aap bahut hi, don't be hesitant at all, you don't have to be hesitant in the first place because there will be a personal interview, a sort of thing, sort of situation, there will be an educator and you. So like between the screens, aapko kuch bhi nahi karna hai, just feel free to ask your doubts जिफी, और आप किसी भी टाइप के डाउट्स पूछ सकते हो यार. वीकली रिपोर्ट्स आपको बना के दी जाएगी, पेरेंटल काउंसलिंग होगी आपकी, इसके अलावा स्टडी प्लानर आपको बना के दिया जाएगा. सारे बेनिफिट्स आपको अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के मिलेंगे, और इसकी प्राइसिंग जो है एक तरफ है, ये सब दिया गया है, 6 मंथ्स के लिए प्राइसिंग है. अब ये जो मैंने कोड बताया ना Nidhi01, दिस कोड इज क्वाइट यूबीक्यूटस बचा, एंड इट अप्लाइज एवरीवेयर एंड ऑन एनी ऑफ द सब्सक्रिप्शन प्लान्स. ओके, आप किसी भी क्लास के हो, चाहे वो स्क्रैच से लेके K-12 सेक्शन में, या फिर किसी भी कंपेटिटिव एग्जाम्स के प्रेपरेशन कर रहे हो, दिस कोड विल गेट अप्लाइड. ओके, तो ये कोड ओमनी प्रेजेंट है, जस्ट मेक फुल यूज ऑफ दिस कोड इससे पहले कि ये कभी एक्सपायर हो जाए. ओके, क्या एक्सपायर नहीं होगा, जो हमारा ऑफर है वो खत्म हो जाएगा 16th of August को, मंडे. ओके, जितने भी मेगा एक्साइटिंग ऑफर्स है ना 6th to 12th के लिए, वो आपको अवेल करने हैं, बिकॉज इट इज़ अप्लाइड टू फर्स्ट 500 सब्सक्राइबर्स ओनली. जो भी CBSE सब्सक्रिप्शन को अवेल करना चाहते हैं, या फिर क्रिएटिव कॉर्नर सब्सक्रिप्शन को अवेल करना चाहते हैं, जस्ट डू दैट मैन, ठीक है, एंड sky will be your limit then. अब आपको बता देते हैं यार, ये जो क्लास अपार्ट चैनल है, इसका फंडा क्या है. बेसिकली हम जो है, जितने भी सारे एजुकेटर्स हैं जो आपको इस लिस्ट में यहाँ पे टाइम टेबल के हिसाब से दिए गए हैं ना, इसमें आपको वन स्टॉप सॉल्यूशन मिल रहा है अपने एग्जामिनेशन की प्रेपरेशन के लिए. ओके, एग्जाम प्रेपरेशन के लिए आप, इफ़ योर एग्जाम्स आर अराउंड द कॉर्नर एंड इफ़ यू आर टू प्रेप फॉर इट ओवरनाइट, ओके, आपको फटाफट से एक वन शॉट रिविजन चाहिए, तो आपको सारे चैप्टर्स की वन शॉट रिविजन आपके प्लानर डेज में, आपके जो है एग्जाम डेज में, या फिर आपके रिविजन डेज में जो है बहुत ज़्यादा काम आने वाला है. तो ये जो स्केड्यूल है, जब मैं आपको 3:30 पढ़ाती हूँ, सो इंग्लिश क्लास कंडक्ट्स प्रेमियर्स एट 3:30 PM शार्प. ऐसे ही लाइकवाइज यू हैव योर मैथ सेशन एट 2 PM, उसके बाद फॉलोड बाय इंग्लिश, फॉलोड बाय साइंस एट 5 PM एंड सोशल स्टडीज, फॉलोड बाय सोशल स्टडीज एट 6:30 PM. इसमें ये जो वन शॉट रिविजन हो रहा है ना, क्या क्या मिल रहा है आपको, दीज आर द एमिनिटीज दैट यू आर गेटिंग बेनिफिटेड ऑफ एंड विच इज एब्सोल्युटली फॉर फ्री. ओके, I don't know why are you not having access to these videos and these, you know, lectures, these sessions, because aapko best educators mil rahe hain yahan pe CBSE class 6 to 10th ke updated CBSE curriculum se bhi aapko pura waqif karaya ja raha hai, aapko one shot session diya ja raha hai, fixed schedule hai har ek educator ka, aur ek curated content hai, yani ki jisme baatein kam kam zyada hoga, yani ki interaction nahi hai isme, sirf aur sirf hum padhai hi padhai karte hain. Okay, so just hear them out, hear your educators out and gain wisdom out of them. Okay, chalo ji, what's poppin now, the question arises here is kya hone wala hai, fog to nahi chal raha hai, but yes, coming back to our topic, we will now discuss about Bipin Chaudhary's lapse of memory part 2, ki kaise Bipin Chaudhary ki yaadash jati hai kho, uske bare mein thodi si hum jo hai thodi si charcha karenge, bas aur kuch nahi hai. Okay, are we good, are we fine on that note, yes we are, so just give me a cheer, give me a thumbs up agar aapko yahan tak so far, like if we are so far so good and things are pretty clear in your heads, to jaldi se mujhe bata do ek heads up ke through. Okay, yes, परफेक्ट, यस बच्चा पाड़ी,
Okay. Seems like you guys are so much intrigued. My God. Shall we just start off with the session if you guys allow me to do so? Yes, shall we? Of course we shall. चलो जी चलते हैं फटाक से। अब एक जल्दी से क्विक रीकैप ले लेते हैं अभी तक। सो फार व्हाट हैव वी कंकर्ड। बेसिकली हमने कंसीव करा कि बिपिन चौधरी नाम का एक प्रोटैगनिस्ट है जिसके अराउंड स्टोरी पूरी रिवॉल्व कर रही है। नाउ ही इज़ अ पर्सन हु इज़ क्वाइट विटी, ही इज़ बॉल हेडेड, बट ही हैज़ अ नैक फॉर रीडिंग एंड ही इज़ एन एविड रीडर। And one fine day, so this person is at a bookstore wherein he's reading all sorts of books. He's just having go throughing having he was just stopping by and he was just noticing reading. Yes, he collected 5 books at a go just to pass off this week. Now he works at a company as well. He works at an office as well. Now, further, what he does is he notices someone staring at him. Okay, and that was a very meek look. That was a wake look. He had observed. So after that, after then, this person comes in and stops and just gives a familiar look to this person called Bipin Chaudhary. अब वो बोलते हैं यार माई नेम इज परिमल घोष और आई नो यू ब्ला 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 बाई दिस। वो कहते हैं सॉरी आई थिंक ये दैट्स नॉट वॉट आई हैव साइंड अप फॉर एंड आई थिंक यू आर मिस्टेकिंग मी फॉर समबडी एल्स, यू आर हाईली मिस्टेकन। फिर वो बताया अरे हु डजन नो यू, हु डजन नो बिपिन चौधरी ये वो। फिर वो सोचते हैं इसको मेरा नाम कैसे पता, कहता स्टिल फिर भी आपको नहीं पता। फिर वो कुछ ऐसी बातें बताने लग जाता है जिससे ही वॉज सो बिपिन चौधरी गेट्स बिविल्डर्ड। ही वॉज अट्रोशियस। ही फाइंड्स हिमसेल्फ इन सच एन ऑकवर्ड प्लेस दैट ही कुडंट फाइंड एन एस्केप ऑफ ऑफ इट। ओके नाउ वॉट आर हिज नुआंसेस, वॉट आर बेपिन्स नुआंसेस, दिस वी आर गोइंग अबाउट दिस वी आर गोइंग टू टॉक इन दिस वेरी क्लास, इन दिस वेरी सेशन। ओके सो आर यू गाइज रेडी टू सी दिस हलाबुलू अराउंड एंड आउट एंड अबाउट दिस बिपिन चौधरीज मर्डर्ड हेड? आर वी ऑल सेट? आर वी ऑल रेडी? All right, then let's just proceed with part number two. Okay, now what happens is Bipin Babu's car was safely parked in Bertram Street by the Lighthouse Cinema. Okay, यहाँ पे हाँ लास्ट में हमने फर्स्ट पार्ट में ये भी देखा था। वो बताता है कि यार मैं तुम्हें हुद्रू फॉल्स में मिला था रांची में। वो बोलता है मैं कभी रांची नहीं गया भाई। बोलता नहीं तुम गए हो, तुम्हारा एक पैर भी नी में नी पे चोट लग गई थी, तुम्हारे पास कार नहीं थी, मैं तुम्हें कार भी अरेंज करवाई थी मैंने तुम्हें। अरे तुम मुझे कैसे भूल सकते हो यार। वो सोचता है यार मतलब मैं अपनी लाइफ का पूरा फेस भूल गया, मेरी मेमोरी लैप्स हो गई है। मतलब हाउ कैन दिस बी फ्रिकिंग पॉसिबल? ऐसे ही वॉज शुक। ओके ही कुडंट सिंक इन दैट फैक्ट, जस्ट लाइक इन ही कुडंट कलेक्ट हिमसेल्फ ऑल इन दैट वेरी मोमेंट। फिर वो बोलता है अरे तुम यार वहाँ पे रहते थे, होटल में रहना चाहते थे, बट तुम्हें बावर्ची का खाना पसंद था, वहाँ पे दिनेश मुखर्जी भी रहता था, ऐसे ऐसे करके बात होती है। अब देखो अब यहाँ पे आ जाते हैं, ठीक है? रीकैप हुआ खत्म। बिपिन बाबू की जो कार थी बेटा वो सेफली पार्क थी बर्ट्राम स्ट्रीट में लाइट हाउस सिनेमा के बगल में। ओके ही टोल्ड द ड्राइवर एज ही गॉट इन टू द कार। उसने ड्राइवर को बोला था जैसे वो कार में बैठा, जस्ट ड्राइव बाय द गंगा, मुझे गंगा पर लेकर जाओ। विल यू सीताराम लेकर जाओगे मुझे? ड्राइविंग अप द स्ट्रैंड रोड बिपिन बाबू रिग्रेटेड हैविंग पेड सो मच अटेंशन टू द इंट्रूडर। जैसे ही वो स्ट्रैंड रोड पे जा रहा होता है ना, बिपिन बाबू जो है बहुत ज़्यादा रिग्रेट कर रहे होते हैं अपने इस डिसीजन को, बहुत ज़्यादा पछतावा फील कर रहे होते हैं कि मैंने उस इंट्रूडर उस दखल अंदाजी देने वाले की बात पर इतना ध्यान क्यों दिया। भाई कोई भी कैसे कुछ भी बोल के चला जाएगा, वाई वुड आई पे हीड टू सच लाइक पर्सन लाइक सच? आई वॉन्ट इट डजेंट बिकम ऑफ मी टू डू सो। ओके टू एक्ट लाइक अ नाइव, आई विल बी लाइक टू नाइव टू बी बिहेविंग इन सच अ मैनर। ओके तो यहाँ पे उसको ऐसे लग रहा है कि अकॉर्डिंगली मेरे को ऐसे बिहेव नहीं करना चाहिए एंड आई जस्ट शुडंट पे अटेंशन टू हिम, राइट? तो उसने कोई हूट पे नहीं करी है। उसके बाद इंट्रूडर कौन होता है भाई, चलो बाद में बताते हैं एक बार।
Okay, now hear me out. यस इंट्रूडर होता है बेटा जो पछतावा फील करता है. ओके नाउ व्हाट हैपेंस इज बच्चा, ही हैड नेवर बिन टू रांची. वो कभी रांची गया नहीं था. फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, नो क्वेश्चन अबाउट इट. इस बात पे कोई क्वेश्चन नहीं है. तो क्या कर रहा है वो, ही इज टॉकिंग टू हिमसेल्फ एंड जस्ट मेकिंग हिम बिलीव इन अ फैक्ट दैट यू कांट बी रॉन्ग रॉन्ग हियर. ऐसे अपने आपको समझा रहा है, बेपिन तू रांची नहीं गया ना. यस इफ आई हैव नेवर बिन टू रांची देन देर आर नो क्वेश्चन आस्क्ड फर्दर. ओके केस क्लोज्ड. बॉटम लाइन आई हैव नेवर बिन टू रांची सो वाई टू इवन थिंक अपॉन इट, वाई टू इवन फ्रेट ऑन इट टू मच. ओके अब क्या होता है, इट वॉज इनकंसीवेबल दैट ही शुड फॉरगेट सच एन इंसिडेंट विच टुक प्लेस ओनली 6 or 7 ईयर्स अगो. वो बोलता है अरे ये कितना इनकंसीवेबल है, मतलब सिंक इट में नहीं हो रहा, इसका कोई कंक्लूजन नहीं निकल रहा है, कंसीव नहीं की जा रही है बात की भैया ऐसा कोई मैं इंसिडेंट ऐसा कोई घटना भूल जाऊं जो 6 या 7 साल पहले हुई है बस मेरे साथ. ऐसा भी नहीं है कि मेरी कोई चाइल्डहुड मेमोरी है विच आई मे हैव फॉल बैक अपॉन विच आई मे हैव स्किप्ड आउट ऑन. ऐसा नहीं है भाई, मेरी ये जो है ताज़ी मेमोरी होनी चाहिए थी एंड आई शुड हैव रिमेंबर्ड इट बाय हार्ट बट इट इज इन द केस विद मी एनी मोर. सो नाउ दैट इफ आई एम नॉट एबल टू रिकॉल दिस वेरी मेमोरी ऑफ माइंड देन माइट एज वेल जस्ट चक इट. नो ठीक है, ऐसा वो सोच रहा है. तो अब क्या है, इट वॉज इनकंसीवेबल फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट. अब जो है मैं बिल्कुल भी डाइजेस्ट तो कर नहीं पा रहा हूँ. ही हैड एन एक्सेलेंट मेमोरी, बहुत एक्सेलेंट मेमोरी थी इसकी बेपिन की, अनलेस बेपिन बाबूज हेड रील्ड एकदम से. जब तक कि वो कहता है मेरी बहुत शार्प मेमोरी है, जब तक कि बेपिन बाबू का सर रील रील से हिलता नहीं. ओके क्या होता है अब ये रील रील से हिलता नहीं, मतलब देखते हैं भाई चलो फटाक से. रील मतलब घूमता है, हेड रील मतलब हेड वॉज शॉक्ड एंड कन्फ्यूज्ड, उसका सर घूमने लग गया. ओके यहाँ पे मतलब भी बताया गया, देखो हेड रील मतलब हेड वॉज शॉक्ड एंड कन्फ्यूज्ड, नॉट एबल टू डाइजेस्ट भी बोल सकते हो, इनकंसीवेबल भी बोल सकते हो, अनडाइजेस्टेबल. ओके ओके आफ्टर आई फाइंड माई पेन, इसको आप अनडाइजेस्टेबल भी बोल सकते हो. ठीक है यहाँ पे हमने क्या पढ़ा बेटा, बेपिन बाबू की जो कार है वो सेफली पार्क थी बेड्राम स्ट्रीट में जो लाइट हाउस सिनेमा के बगल में था. उसने ड्राइवर को बोला था कि यार गंगा के साथ में होते हुए जाओ, सीताराम चलोगे ना, सीताराम उनके ड्राइवर हैं. ड्राइव करते हुए जाते हुए स्ट्रैंड रोड पे बेपिन बाबू रिग्रेट कर रहे हैं कि यार इतना इस पे ध्यान क्यों दिया, मैं रांची नहीं गया था, इस पे कोई क्वेश्चन ही नहीं था, अब मेरे को ये इतना इनकंसीवेबल लग रहा है, ये इंसिडेंट ये घटना मैं भुला नहीं पा रहा हूँ चाहकर भी. 6-7 साल पहले जो मात्र हुई थी, मेरी मेमोरी अच्छी थी बट मेरा अब सर घूम रहा है बहुत ज़्यादा. ओके ऑब्वियसली यार वन वुड गिव इट अ सेकेंड थाट, वन विल बट ऑब्वियसली थिंक अबाउट इट, वन वुड हैव थाट अबाउट इट. हैड आई बिन एट हिज प्लेस आई वुड हैव डेफिनेटली गिवन इट एटलीस्ट 10 hoots to in order to sing that fact in ki why would that person say so, hai na? क्यों बोलेगा कोई मुझे आके यार मैं तुझे मसूरी में मिला, मैं तुझे रांची में, जब मैं मेरे कुछ याद ही नहीं है कुछ ऐसा. तो ठीक है तो ये गाड़ी की बात है, कहाँ पार्क कर दिया अब उसने, वो ये सब चीज़ें सोच रहा है. अब क्या है, लूज इन हिज माइंड वॉट्स बिन हैपनिंग नाउ. सी वॉज ही लूजिंग हिज माइंड, क्या वो अपना दिमाग खो रहा था, क्या वो अपना दिमागी संतुलन खो रहा था, क्या वो पागल हो रहा था, पगलैट हो रहा था क्या? बट हाउ कुड दैट बी, ऐसा थोड़ी हो सकता है. नो यार ही इज़ बीइंग वर्किंग एब्सोल्युटली फाइन पास्ट लाइक अ कपल ऑफ इयर्स और सो ही वॉज डूइंग रियली वेल जस्ट फाइन एट इट. ओके सो ही वॉज वर्किंग डेली इन हिज ऑफिस, वो अपने ऑफिस में डेली काम भी करता था. इट वॉज़ अ बिग फॉर्म, बहुत बड़ी फॉर्म थी वो ऑफिस की एंड ही वॉज डूइंग अ रिस्पॉन्सिबल जॉब, अच्छा खासा काम कर रहा था भाई वो, मतलब टीम लीड बोल सकते हो, टीम हेड बता सकते हो कि सबके काम के लिए रिस्पॉन्सिबल था. सो ही वॉज डूइंग अ वेरी मीनिंगफुल जॉब. ओके ही वॉजंट अवेयर ऑफ एनी थिंग एवर गोइंग सीरियसली रॉन्ग, वो अवेयर, उसको इतनी अवेयरनेस नहीं थी कि कभी कुछ इतना बुरा हो सकता है क्या मेरे दिमाग के साथ कि मेरा दिमाग चल जाए. नो मैन इट कॉन्ट हैपन टू मी. ओनली टुडे ही स्पोक फॉर हाफ एन आवर एट एन इम्पॉर्टेंट मीटिंग, लेकिन सिर्फ आज ही जो है उसने बात करी थी सिर्फ आधे घंटे के लिए एक इम्पॉर्टेंट मीटिंग में एंड येट
और फिर भी अभी भी क्या हुआ, तो मतलब कि ये हुआ कि अब उसका दिमाग, ही हैजंट बिन फीलिंग हिमसेल्फ लेटली, नाउ ही इज़ फिजिटिंग ऑन दैट वेरी मैटर टू मच, सो मच सो दैट ही इज़ नॉट एबल टू कॉन्सेंट्रेट ऑन हिज वर्क प्रॉपरली. ऐसा होता ही है यार, इफ़ समथिंग, देर इज़ समथिंग दैट बॉदर्स अस, इट विल बाई डिफॉल्ट अफेक्ट आर टास्क एंड आर मंडेन लाइव्स. ओके, इट इज़ ऑट टू डू दैट. ओके, इट्स ऑट टू डू दैट. चलो अब क्या है, और अब भी, एंड येट द मैन न्यू अ ग्रेट डील अबाउट हिम. हाउ? अब वो कहता है यार, उस आदमी को मेरे बारे में इतना कैसे पता था, मतलब कैसे. ओके, उसने विपिन चौधरी की फैमिली तक के बारे में बता डाला था कि भाई आई नो ऑल ऑफ इट अबाउट योर फैमिली, एज इन यू डोंट हैव एनीबडी इन योर लाइफ लेफ्ट, लाइव इन योर यू नो मोनोटोनस लाइफ लेफ्ट, यू लिव बाय योर ओन सेल्फ ऑल अलोन, योर वाइफ डाइड 10 years अगो, and you don't have a son, your brother died of you know mental insanity, that is why you don't like to go to, you don't prefer going to asylum. ye sari baatein bhi janta tha. So that's how he was becoming mad all the more, right? Now what could have happened, just find it out. Okay, aage dekh lete hain. वो सोच रहा है यार क्या हो गया मेरे साथ, उस आदमी को मेरे घर के बारे में सब कुछ पता है, ही नोज माई वेयर अबाउट्स, ही नोज वेयर एम आई कमिंग फ्रॉम, ही नोज नोज इट ऑल, लाइक फ्रॉम स्पिक एंड स्पैन, लाइक ही नोज ऑल अबाउट इट. हाउ कैन दैट बी पॉसिबल इफ आई डोंट नो दैट पर्सन ओनली, इफ आई माई सेल्फ आई एम नॉट अवेयर एज टू हु दिस पर्सन इज, इट कुड बी अ स्पाई, इट ही कुड बी सम डिटेक्टिव दैट इज बिन स्पाइंग ऑन मी, बट हाउ डज ही नो सो मच अबाउट मी, हाउ डज ही कम टू टर्म्स विद दिस फैक्ट. ओके, ये सारी चीज़ों पर बहुत ज़्यादा प्रोक्रास्टिनेट नहीं करता है, वो इंट्रोस्पेक्ट करने लग जाता है. ओके, नाउ अब क्या होता है बेटा, ध्यान से देखना. He even seemed to know some intimate details. वो बोलता है यार उससे मेरी इतनी नज़दीकी details कैसे पता है, इतनी बारीकी, इतनी minute details कैसे किसी को पता हो सकती है. Intimate क्या होता है बेटा, very personal, something which is close to one's heart. Okay, private details कैसे पता हो सकती है. The bag of books, कि मेरे bag में books होती हैं हमेशा, ठीक है, ये भी पता है उसको. वाइफ्स डेथ, वाइफ की मौत. ओके, ब्रदर्स की इंसैनिटी यानी कि पागलपना. द ओनली मिस्टेक वॉज अबाउट हिज हैविंग गॉन टू रांची. वो कहता है यार उसे मेरे बारे में सब पता है, मेरे से एक गलती कैसे हो गई कि मैं रांची गया हूँ, मुझे याद नहीं है क्या मुझे वहाँ की चोट लगी पत्थर पे. हैव आई रियली टर्नड टू गजनी और समथिंग, क्या मैं इतने टाइम से पागल घूम रहा हूँ, एम आई नॉट नॉर्मल एनी मोर. एंड He is the first one to break it to me at this very point of time, and like he could be the first one, and people have been just hiding this thing from me from so long. Aisa kuch ho sakta hai kya? So the only mistake was about his having gone to Ranchi. Ab ek choti si mistake usne ye kari thi yaar, uska Ranchi jana jo hai wo bilkul wo uski mistake ho gayi hai, theek hai. Not a mistake actually, yaar usme galti kya, a deliberate lie, matlab aisa lag raha hai ek jaan boojh ke bola hua jhoot. Why would someone say any of it like without any प्रॉपर रिसर्च एंड विदाउट एनी कॉज, है ना. डेलिब्रेट क्या होता है, जान बूझ कर यानी कि इंटेंशनल. ओके, डेलिब्रेट मतलब माने इंटेंशनल बच्चा. ओके, सो नाउ व्हाट हैपेंस इज बच्चा, इन 58 क्या है, 1958 पे हुद्रू फॉल्स वाला, ड्यूरिंग द पूजाज, मैं तो पूजा में था ऐसा उसने बोला भी. उसने बोला मैं तुम्हें हुद्रू फॉल्स में मिला था 1958 में, कहता मैं तो भाई पूजा में था. ही वॉज इन कानपुर, वो कानपुर में था एट हिज फ्रेंड हरिदास बागची प्लेस. वो कहता है भाई मैं तो पूजा में था कानपुर में, अपने दोस्त हरिदास बागची के घर पे, उसकी जगह पर, स्थान पे. ओके, ऑल बिपिन बाबू हैड टू डू वॉज राइट टू, नो देर वॉज नो वे ऑफ राइटिंग टू हरिदास. वो कहता है कि भैया अगर ऐसा कुछ हुआ होता तो मैं हरिदास को लिखता ना, नहीं यार अब मैं मतलब, वो कहता है यार अब मेरे पास एक ही ऑप्शन बचा हुआ है, चारा यही है, ऑल एम आई लेफ्ट विद अ सिंगल मोस्ट ऑप्शन विच इज टू राइट टू दिस पर्सन, राइट टू हरिदास बागची. ओके यार बट ऐसे तो नहीं हो सकता यार, मतलब नो यार आई कैन नॉट डू दैट, ऐसे वो अपने आप में सोच रहा है. ही हैज टेकन अ बैक सीट नाउ एंड ही थिंक्स ऑफ हिमसेल्फ एज टू नो
he gives himself a negative answer as to like he cannot write back or write even simply write to Haridas. Okay, he won't do that because he cannot do that. It will be really unprofessional to do so. और वो हरिदास भी क्या सोचेंगे कि यार ये मुझसे क्या ये कुछ पगला गए, ये मुझसे कैसी बहके बातें पूछ रहा है रांची वांची के बारे में. सो ही टेक्स अ बैक सीट देन. ओके, तो क्या होता है यहाँ पे, हमें क्या क्या पता चला कैरेक्टर. एक तो परिमल घोष जी, दिनेश मुखर्जी के बारे में पता चला, फिर ये बिपिन चौधरी हमारे प्रोटैगनिस्ट, अभी ड्राइवर भी आए थे, फिर अब आ जाते हैं हरिदास बागची. प्लीज़ इसको याद करना, नाम बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे. ओके, तो कहता है यार बार बार ही इज बीन ओवर थिंकिंग फॉर फ्रॉम द लॉन्गेस्ट टाइम एज टू हाउ डज दिस पर्सन नो सच इंटीमेट डिटेल्स अबाउट मी एंड माई सेल्फ. बुक्स का बैग ऑफ बुक्स, ये सब चीज़ें कैसे पता उसे, मेरी वाइफ की डेथ, ब्रदर की इंसैनिटी, सब कुछ सब कुछ. हाउ कैन ही बी सो श्योर अबाउट ऑल ऑफ दीज डिटेलिंग्स व्हेन आई माई सेल्फ, आई फॉर वन आई एम सो अनश्योर ऑफ द सेम. ऐसा उसे लग रहा है, मैं पूजा में था हरिदास बागची में, शैल आई राइट टू हिम, नो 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 ऑफ कोर्स आई कैन नॉट, मैं उसे बोलूँगा भी क्या, पागल नहीं समझेगा वो मुझे. ओके, सो ही इज़ बिन इंट्रोस्पेक्टिंग अ लॉट, पुटिंग अ लॉट ऑफ स्ट्रेस इन हिज ब्रेन सेल्स, ऑन हिज ब्रेन सेल्स. नाउ वॉट कुड हैव हैपेंड द नेक्स्ट मोमेंट, अभी क्या होता है, अभी क्या वो हैज़ ही सक्सीडेड कम्प्लीटली और नॉट, जल्दी से देखते हैं. ओके, ऑल राइट, परफेक्ट, गुड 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 बच्चा. ऑल राइट, चलो परफेक्ट, लेट्स प्रोसीड, आगे देख लेते हैं. आगे बोला गया है बच्चा, बिपिन बाबू सडनली रिमेंबर दैट हरिदास हैड लेफ्ट विद हिज वाइफ फॉर जापान सम वीक्स अगो. अब क्या होता है, बिपिन बाबू को एकदम से आदत है, ना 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 उन्हें तो मैं नहीं लिख सकता, पहली बात तो लिखूंगा क्या, दूसरी बात ये दैट ही जस्ट रिकॉल्ड दैट हरिदास जी जो हैं वो चले गए, निकल चुके हैं अपनी वाइफ के साथ जापान के लिए कुछ हफ्ते पहले ही. ओके, फॉर जापान सम वीक्स अगो, यानी कि कुछ हफ्ते पहले ही वो अपनी वाइफ के साथ जापान जा चुके हैं, शिफ्ट हो चुके हैं, एंड ही डिड नॉट हैव हिज एड्रेस. ओके, और उनके पास वो जापान का एड्रेस भी नहीं है. सो हाउ विल ही इवन आस्क अबाउट दिस मैटर, फोन पे तो ये सब बातें नहीं हो सकती ना यार. अब क्या होता है, बट वेयर वॉज द नीड फॉर प्रूफ, वो कहते हैं प्रूफ की जरूरत क्या है, नहीं मतलब क्यों, डबल थॉट्स आ रहे हैं जैसे आपके दिमाग में आते हैं ना, प्लस सब्सक्रिप्शन का लेने में डबल थॉट्स दैट वेदर और नॉट वी शुड गिव इट अ थॉट, गिव इट अ ट्राई फॉर द सेम और नॉट, उसके दिमाग में भी आ रहे हैं ऐसे ही, नहीं यार एक बार इसे ट्राई कर लूँ, बट मैं करूँ क्यों, आई एम इनोसेंट, आई नो अबाउट माई सेल्फ दैट आई एम इनोसेंट इनफ. ठीक है, मुझे किसी को प्रूफ नहीं करना. फिर एकदम सोचता है नहीं यार एक बार इससे पता लगा लेते हैं, इसको इतना कैसे पता है. ठीक है, मतलब ही इज़ गिविंग दैट पर्सन अ बेनिफिट ऑफ डाउट अबाउट लाइक बाय सीइंग दैट पर्सनस कॉन्फिडेंस. ओके, तो वो उसको उसकी ओडाशियसनेस को देख के, उसकी फरोशियसनेस को देख के ही इज़ क्वाइट यू नो गिविंग हिम सम लेवरेज. ओके, कि यार पॉसिबिलिटी कुछ तो हो सकती है. आप क्या होता है, ही हिमसेल्फ वॉज फुली अवेयर दैट ही हैडन बीन टू राजी, कहता पर मुझे खुद को पता है ना, नहीं मतलब मैं क्यों प्रूफ लूँ यार किसी से, क्या मुझे कोई सबूत की ज़रूरत है जब मैं कभी रांची गया नहीं. अब बिकॉज ही इज़ नॉट, बिकॉज दिस पर्सन इज नॉट एबल टू फाइंड एनी एविडेंसेज दैट सपोर्ट्स हिज पॉइंट, देयरफॉर ही नाउ थिंक्स ऑफ हिम एज एन इनोसेंट वन, एंड ही बिकम्स लाइक ऑल ही इज लेफ्ट विद इज लाइक दिस वर्ड नेम्ड एज कॉन्फिडेंस टू लाइक सपोर्ट हिज पॉइंट एज वेल. ओके, तो बस उसके पास एक ही नींव बची हुई है सपोर्ट करने के लिए, जो है कॉन्फिडेंस, बी कॉन्फिडेंट अबाउट वन सेल्फ. ओके, एंड दैट वॉज दैट, वो कह रहा है बस मैं रांची गया नहीं तो आई स्टिक टू दैट, मुझे खुद को पता है और मुझे इससे बड़ा प्रूफ नहीं चाहिए. दूसरे बस दो सेकंड बाद ही उसको दूसरे थॉट्स आने लग जाते हैं. ठीक है, द रिवर ब्रीज वॉज ब्रेसिंग
and yet a slight discomfort lingered in Bipin Babu's mind. जो river की जो हवा बह रही है ना वो stimulate करी, यानी कि ऐसे ऐसे रुक रुक के बह रही है, और फिर भी जो है लेकिन हल्का हल्का discomfort हो रहा है, बहुत ज़्यादा uncomfortable सा feel हो रहा है, lingered बह रहा है Bipin Babu के दिमाग में. okay, linger करना यानी कि चलना, चल रहा है Bipin Babu के दिमाग में, right? चलो जी, तो हमने देखा जो हवा का प्रकोप है रिवर के पास, रिवर साइड पे जो एयर है वो ब्रेस कर रही है, यानी कि स्टिमुलेट कर रही है, या फिर इट्स ब्लोइंग, बेसिकली ब्लो कर रही है. येट, लेकिन फिर भी छोटा सा थोड़ा थोड़ा हवा का जो प्रकोप है वो डिस्कम्फर्ट क्रिएट कर रहा है Bipin Babu के दिमाग में, वो चला रहा है. ठीक है, तो बहुत ज़्यादा डिलेमा है, ही इज इन अ ह्यूज डिलेमा. नाउ हु do you think will be at Bipin Babu's rescue? Who would he bump into? Who do you think would he bump into? Whom do you think would he bump into? Basically, socho, socho, socho. And soch ke mujhko batao, theek hai? Wo kehta hai, yaar, usko sari details pata hai, is person ko. Parimal Ghosh ji naam ke shaks aate hai inki life mein. And he tells, he breaks up to Bipin Chaudhary, Bipin Babu, and tells him, क्या क्या बताते हैं? I know that you have a knack for reading. तो आप अपने बैग में बुक्स रखते हो. मतलब ये तो बहुत ही कॉमन सेंस थी, कोई भी ऑब्वियस, जैसे कि टैरो कार्ड रीडर्स या फिर कोई आपको एस्ट्रोलॉजर पागल ना है ना, बहुत कॉमन सी जेनेरिक बातें बोल के वो वही इन्होंने गेम खेला है बिल्कुल. चलो ठीक है, अपार्ट फ्रॉम दैट उन्होंने की फैमिली के बारे में माइन्यूट डिटेल्स बताई. ठीक है, क्या बताया? These are the evidences which supports Parimal Ghosh's points. Okay, तो उसके तर्क वितर को सपोर्ट करें. फैमिली, वाइफ का डेड होना, ठीक है, वाइफ इज़ नो मोर, दे डोंट हैव एनी सन, और जो ब्रदर है वो भी इंसैनिटी से मर गया है. ठीक है, चलो जी, लेट्स जस्ट टॉक अबाउट इंसैनिटी. इनसेन क्या होता है? पागलपनी से. ओके, लेट जस्ट जॉट दीज पॉइंट्स डाउन. और Bipin Babu को ये क्लेम करते हैं, ही अक्यूजेस Bipin ऑफ बीइंग इन रांची इन 1958. ठीक है, हुदरू फॉल्स रांची में होने के आरोप लगाते हैं ये. ठीक है, चलो जी, ये भी क्लियर है. अब और क्या क्लियर करना है हमें, बताओ जी. Alrighty, that's perfect. चलो जी, आगे चलते हैं. On that note. चलो आगे क्या होता है बेटा. अराउंड हेस्टिंग्स, हेस्ट क्या होता है बेटा? कैन एनीबडी टेल मी एज टू व्हाट डज हेस्ट हियर मीन बाय? ओके, कोई भी ऐसे एक्सेसिव स्पीड हो जाती है ना, तेज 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 दौड़ना, तो अराउंड हेस्टिंग्स तेज तेज दौड़ते हुए अपने आप से बात कर रहे हैं. ही इज वॉकिंग एट अ हाई पेस. ओके, वॉकिंग इन अ हाई पेस, तो हाई पेस स्पीड को हम हेस्टिंग बोलते हैं. तो हम यहाँ पे बोलेंगे स्पीड. और एनी अर्जेंसी टू नो, स्पीडली वॉकिंग, ये बोल सकते हो. और एन, इट कुड बी एन अर्जेंसी टू नो लर्न अबाउट समबडी और सम कॉज. चलो जी, ऑन दैट नोट लेट जस्ट प्रोसीड. आगे बोला गया है, अराउंड हेस्टिंग्स Bipin Babu डिसाइडेड टू रोल अप हिज ट्राउजर्स. अपने मतलब ऐसे तेज तेज दौड़ते हुए अपनी अर्जेंसी की वजह से, अपनी क्यूरियोसिटी, आउट ऑफ क्यूरियोसिटी Bipin Babu क्या करते हैं, डिसाइड कर लेते हैं अपने ट्राउजर्स को ऐसे ऐसे करके मोड़ लेते हैं, रोल कर लेते हैं, एंड टेक अ लुक एट हिज राइट नी, मतलब अपने घुटने को चेक करने लग जाते हैं. देखो देखो, द
दैट्स हाउ ही ट्राइज टू चेक हिज नी आउट कि सच में मुझे चोट लगी थी या नहीं उद्रू फॉल्स में. ठीक है, तो बोलता है वो ऐसे कि बेपिन बाबू रोल करते हैं अपने ट्राउजर्स को और एक लुक, एक ऐसे सोचते हैं मैं देखूँ तो सही मुझे कहीं चोट लगी है, जैसे कि किसी के डोपल गैंगर को पहचानना हो. सो वॉट डू वी डू, बेसिकली वी लुक एट सम यू नो अनकॉमन पॉइंट्स सच एज मोल्स. हम मोल को फाइंड आउट करते हैं, देखने का ट्राई करते हैं कुछ तो अनकॉमन चीज़ होगी ना, कुछ तो नॉन रिजेम्बलेंस वाली चीज़ होगी ना, कुछ तो ऐसा होगा विच मेक्स दी सिग्निफिकेंट अदर अ डिफरेंट वन. सो दैट्स वॉट वी गो फॉर. ऐसे ही लाइकवाइज वो अपने राइट नी पर देख रहे हैं चोट लगी थी या नहीं. देयर वॉज द मार्क ऑफ एन ओल्ड इंच लॉन्ग कट. भैया इतना लंबा मार्क था, पुराना एक, लेकिन वो बहुत पुराना मार्क था, लंबा सा कट था. ठीक है, इट वॉज इम्पॉसिबल टू टेल वेदर द इंजरी हैड अकर्ड. मतलब एक कट ना, अगर आप ध्यान से कभी किसी की बॉडी पार्ट को, अपने बॉडी पार्ट का नोटिस करो ना कभी कोई कट मिल जाएगा जो बहुत कॉमन कट्स होते हैं या बर्थ मार्क्स होते हैं विच यू हार्डली और बेयरली नोटिस्ड इन योर यूजुअल डेज. बट इफ समबडी मेक्स यू पॉइंट दोज यू नो सिम्बल्स और दोज फ्लॉज आउट, देन यू कम टू टर्म्स विद दोज वेरी पॉइंट्स. तो ऐसे ही हुआ, वो कह रहे थे यार ये लग तो नहीं रहा चोट का निशान है, हाँ बट लाइक लंबा बड़ा सा कट तो ज़रूर है. ठीक है, इट वॉज़ इम्पॉसिबल, हम नहीं पहचान सकते थे कि यार ये इंजरी कैसे हुई है. हैड ही नेवर हैड अ फॉल एज अ बॉय, अगर वो कभी गिरा नहीं होता बॉय की तरह, लड़के की तरह, एंड कट हिज नी और अपना घुटना जो है उसने काटा नहीं होता, तो वैसे वो सोचता है कि यार ऐसा तो नहीं हुआ कि बचपन में कभी गिर गया हूँ. हम सब गिरते पड़ते रहते हैं बचपन में, बीट लर्निंग टू यू नो हैव अ प्रोफिशिएंसी इन साइकिलिंग, ऐसा हो जाता है ना, तो तब सबको ही गिरे हुए होते हैं, गिरते पड़ते रहते हैं बिकॉज ऑफ द नेग्लिजेंस दैट वी हैव टुवर्ड्स आवर लाइव्स. ओके, सो वी ऑल हैव डन इट, यू आर नॉट अलोन, एंड सो नाइदर इज दिस बिपिन चौधरी आर वेरी फ्रेंड आर वेरी प्रोटैगनिस्ट. So now he tried to recall such an incident but couldn't. वो ध्यान से ऐसे सोचता है यार बचपन में कभी गिरा हो, कभी कोई चोट लगी हो, कभी कुछ बुरे हाथ से हुए हो, याद नहीं आ रहा. बहुत कम बच्चों को याद रहता है कि वो पर्टिकुलर जो चोट है until and unless it is serious, it is hazardous or it had been an hazardous one, तो तभी याद रहता है, वरना तो ऐसे माइन्यूट एक्यूट केसेस जो हैं वो तो बहुत कम याद रहते हैं. मुझे भी इनफैक्ट इतने याद नहीं है कि ये जो वाला बर्थ मार्क है, ये जो चोट है वो मेरी कहाँ से. Okay, so that was the case with Bipin Chaudhary as well. He is just fretting on the things way too much. Okay, he is just stressing upon things and the cause. अब क्या होता है? अब आगे देख लेते हैं बेटा जल्दी से. Now what happens here is, then Bipin Babu suddenly thought of Dinesh Mukherjee. वो सोचते हैं, what an idea, sir जी. उसने क्या बोला था? परिमल घोष ने, माई सेल्फ परिमल घोष, और उसने ये बोला था कि ना दिनेश चौधरी भी उस टाइम पे वहाँ रह रहे थे, है ना. सो इट बिकम्स अ फ्यू, डजंट इट बिकम अ फ्यू टू, डजंट इट बिकम ऑफ बोथ द पार्टीज टू मेक थिंग्स क्रिस्टल क्लियर बाय मेकिंग अ पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट विद दिनेश मुखर्जी हिमसेल्फ. तो बिपिन चौधरी ये डिसाइड कर लेते हैं कि यार जब मैं दिनेश से बात करता हूँ, मैं इसको ज़रूर पता होगा. द मैन हैड सेड दैट दिनेश वॉज इन रांची एट द सेम टाइम. उस आदमी ने ये भी बोला था ना, दिनेश मुखर्जी भी हाँ वहाँ पर साथ में रह रहे थे. सो द बेस्ट थिंग श्योरली वुड बी टू आस्क हिम. कहता यार बेस्ट यही रहेगा कि मैं दिनेश से पूछूँ. ही लिव्ड क्वाइट नियर, वो पास ही रहता था दिनेश मुखर्जी, है ना, इन बेनिंदन स्ट्रीट. ये बेनिनंदन स्ट्रीट में रहता था. यस, नाउ आई गॉट इट राइट, बेनिनंदन स्ट्रीट में रहता था वो. तो बोलते हैं व्हाट अबाउट गोइंग राइट नाउ, अभी चले तो कैसे रहेगा. ओके, बट देन इफ ही हैड रियली नेवर बीन टू रांची, अगर वो सच में रांची कभी नहीं गया होगा, व्हाट वुड दिनेश थिंक इफ बिपिन बाबू आस्क फॉर अ कन्फर्मेशन. वो कहते हैं बात यह कि अगर मैं उससे मतलब पूछ भी लूँ तो दिनेश मेरे बारे में सोचेगा क्या, कि on a random Sunday या फिर on an odd day, why would a person as honorable as Bipin Chaudhary would come and enter in Dinesh's house and ask such spick and span details and would ask basically Dinesh to decipher out the things. तो ये क्या चल रहा है. तो वो सोच रहा था यार what will be the nuances that come along side my quest. okay, वो basically उसको इस बात की टेंशन हो रही थी.
तो अब क्या होता है, बट देन वो बोलता है यार सच में रांची नहीं गया था, तो दिनेश क्या सोचेगा कि ये कन्फर्मेशन क्यों ले रहा है, ही वुड प्रॉबेबली कंक्लूड बेपेन वॉज गोइंग नट्स, वो यही सोचेगा कि बेपेन जो है पागल हो चुका है, ही इज़ गोइंग नट्स, गोइंग नट्स मतलब गोइंग मैड या फिर क्रेजी, नो इट वुड बी रिडिक्युलस टू आस्क हिम, कहता यार ये तो बहुत ही मजाकिया बन जाऊंगा मैं अगर मैं उससे ये पूछ लूंगा तो, ठीक है, रिडिक्युलस यानी कि बेहुदा साउंड करूंगा मैं अगर मैंने उससे ये बेहुदा सा सवाल पूछ लिया तो, और आयरी ठीक है कर इट, चलो जी ऑन दैट नोट आगे देख लेते हैं, तो नी पे ऐसे हाथ लगा के देख रहा है, देखो ही इज लुकिंग एट इज नी, पॉइंटिंग आउट इज नी एंड जस्ट थिंकिंग ऑफ विजिटिंग दिनेश मुखर्जी इन हिज माइंड, बट नाउ द क्वेश्चन हियर अराइजेज इज कि दिनेश वुड, व्हाट वुड दिनेश थिंक अबाउट द पर्पस ऑफ कमिंग, ओके अबाउट माय पर्पस ऑफ कमिंग, ऐसे उसके दिमाग में चल रहा है, तो क्या हो सकता है, what is the best or the worst that could have happened to Bipin now, देखते हैं, and he knew how ruthless Dinesh sarcasm could be, और उसे पता था Dinesh का जो sarcasm है, उसका जो व्यंग्य है, वो काफ़ी ruthless हो सकता है, काफ़ी निर्दयी हो सकता है, ठीक है बेटा, चलो जी, तो हम इस out वाले निर्दय को देख लेते हैं, निर्दयी jokes कौन कौन से उस पर कसे जाते हैं, पेन ढूंढ रही थी यार, थोड़ी सी माफ़ी, yes. रूथलेस क्या होता है, निर्दयी, मर्सीलेस, दिनेश के व्यंग्य कितने निर्दयी हो सकते हैं कि मैं सच में पागल हो गया हूँ, फिर वो मजाक उड़ा देगा, ले लेगा भाई मेरे तो केस ले लेगा बुरे तरीके से, देखो भाई क्या होता है, बचपन का दोस्त है, सिपिंग अ कोल्ड ड्रिंक इन हिज एयर कंडीशन लिविंग रूम बिपिन बाबू फेल्ट एट ईज अगेन, वो आराम से कोल्ड ड्रिंक पी रहा है अपने एयर कंडीशन घर पे लिविंग घर में बैठ के और बिपिन बाबू को थोड़ा आराम मिलता है, सच अ नुइजेंस, वो कहता है क्या ड्रामा है ये, वॉट इवन, हाँ जस्ट बिकॉज दे हैव नथिंग एल्स टू डू दे गो अबाउट गेटिंग इन टू अदर पीपल्स हेयर, कहता है क्या है ये, जस्ट बिकॉज लोगों के पास कुछ काम नहीं है, लोग दूसरों के फटे में क्यों टांगड़ाते हैं, दूसरों के बाल में क्यों अड़ते हैं भाई ये, ठीक है, अदर पीपल्स हेयर यानी कि अदर पीपल्स बिजनेस, although he was bald headed but he thinks so highly of himself that like he pretends other people to be, yes, he thinks of himself as some self-proclaimed diva, okay, so other people's hair matlab other people's business, dusron ke fatte mein, why do people be so nosy towards others businesses, kya hota hai ab after dinner ke baad snuggling in bed yani ki after dinner after having supper and hitting the sack विद वन ऑफ द न्यू थ्रिलर्स, एक अपने दूसरी बुक के साथ वो बैठ जाता है, ये सब सोच के कहता है छोड़ यार दिनेश के पास नहीं जाऊँगा, बस ये सब हो गया है, ठीक है, कोल्ड ड्रिंक पी रहा आराम से, आ ठंडा मिला, एंड ही इज जस्ट ट्राइंग टू डिस्ट्रैक्ट हिमसेल्फ बाय जस्ट प्रोक्लेमिंग हिमसेल्फ अ सेल्फ प्रोक्लेम्ड डीवा, ही जस्ट अक्लेम्ड हिमसेल्फ ऑफ सच हाई डिग्निटी डिग्निफाइड इंडिविजुअल, तो वो कह देता है बस ठीक है, डिनर के बाद बेड पर जाके एक नई बुक निकालता है, बिपिन बाबू फॉरगॉट ऑल अबाउट द मैन इन न्यू मार्केट, उस नए से आदमी के बारे में नई सी मार्केट में जो मुलाकात हुई जो बात हुई सब भूल जाता है, वंस ही स्निफ्स हिज बुक, ठीक है, जैसे अपनी बुक को सूंघ ले स्मेल कर ले तो उसे मज़ा ही आ जाता है, एंड ही फॉरगेट्स एवरीथिंग, ऑल हिज वरीज wash off or all his worries get in vain, okay, go in vain. Now what are the odds, what are the possibilities, jaldi se isko bhi dekh lete hain bachcha, yahan bola hai next day, agle din in office mein Bipin Babu noticed that with every passing hour the previous day's encounter was occupying more and more of his mind, pata chalta hai the more he is trying to wither away with that matter, with yesterday's matter, the more the matter gets closer to him, ye chakar bhi aise baat hai na koi bhula nahi pata hai, theek hai, especially one if something gets onto your nerves, okay, ye cheez hai na bahut nerve wracking ho jati hai, सो देन दैट टाइम अगले दिन जो है बिपिन बाबू नोटिस करते हैं कि हर घंटे के बीतते हुए वो पुराने दिन के जो इनकाउंटर हुआ उनका उस परिमल घोष के साथ वो चाहकर भी भुला नहीं पाते हैं, वो जो है उनके दिमाग का ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करने लग जाता है, ओके,
if the man knew so much about Bipin Babu, how could he make such a mistake about the Ranchi trip? वो कहता है अगर Bipin Babu के बारे में उस आदमी को दिमाग चला रहा है, वो अपना पूरा Sherlock की तरह, अगर उस आदमी को मेरे बारे में इतना ही कुछ पता था Bipin साहब के बारे में, तो वो रांची ट्रिप के बारे में इतनी बड़ी मिस्टेक कैसे कर सकता है? ठीक है, बाकी सब ठीक, लेकिन रांची जहाँ मैं कभी गया नहीं. जस्ट बिफोर लंच Bipin Babu डिसाइडेड टू रिंग अप दिनेश मुखर्जी. लंच से पहले वो बस फ़ोन करते ही चला जाता है, दिनेश मुखर्जी से मिलना ही मिलना है आज तो मुझे, सारी बातें करनी है, कहाँ सुनी क्या डालनी है, एंड आई जस्ट क्लियर अप द एयर. ओके, दैट्स वॉट इज बिन रनिंग इन Bipin's माइंड. चाय पे मुलाकात होगी अब दिनेश और Bipin की. नाउ हु इज दैट, वॉट आर द ऑड्स, क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है? देखो भाई, इट वॉज बेटर टू सेटल द क्वेश्चन ओवर द फोन. तो बोलता है कि यार मैं ना फ़ोन पे ही सारी वो कर लेता हूँ बातचीत, बिकॉज आई पर्सनली डोंट वॉन्ट मीट हिम एंड साउंड लाइक अ नट. ओके, एंड आई डोंट वॉन्ट टू मेक पीपल लाफ एट मी बेसिकली. ठीक है, तो अब क्या होता है, एटलीस्ट द एम्बैरसमेंट ऑन हिज फेस वुडंट शो. कहता है यार एटलीस्ट जो मेरे मन में एम्बैरसमेंट चल रही है वो तो दिखाई नहीं देगी ना, सो आई जस्ट डोंट वॉन्ट दैट इन पर्सन. 2 3 5 6 1 6 क्या होता है, फ़ोन नंबर मिलाया जा रहा है. ठीक है, यहाँ पे जो है रील्स नहीं चल रही है, गिव मी ऑल योर नंबर सो दैट आई कैन फोन यू. ठीक है, यहाँ ये नहीं चल रहा है, ही जस्ट रिंग्स हिम आप, ही रिंग्स दिनेश मुखर्जी आप. अब क्या होता है, Bipin Babu डायल द नंबर, उसने जो है नंबर डायल किया, फिर कहता है हेलो हेलो, जैसे अपने स्टाइल से बोल रहा है, इज दैट दिनेश, दिस इज Bipin हियर. तो कहता है वेल व्हाट्स द न्यूज़, न्यूज़ क्या है भाई, मुद्दा क्या है, पॉइंट पे आओ. आई जस्ट वॉन्टेड टू फाइंड आउट इफ़ यू रिकॉल्ड एन इंसिडेंट विच टुक प्लेस इन 58. कहता है मैं बस ये चाहता था कि तुम मेरी एक घटित घटना को बता दो जो 1958 में हुई थी. ओके, गेटिंग इन टू पीपल्स हेयर, वही हमने लास्ट पढ़ा था, इसका मतलब इंटरफेयरिंग विद एंड अनोइंग पीपल. वाई डू पीपल गेट इन टू, वाई डू पीपल बींग सो पोकी एंड नोजी एट समवन इन समवन एल्सेस बिजनेस. ठीक है, तो यहाँ पे हमने देखा, कहता है कि कोई और इंसिडेंट, कोई घटना रिकॉल कर सकते हो तुम जो कि 1958 में हुई, ऐसा कुछ है क्या? कहता है बस मुझे फटाक से बता दो भला होगा. ठीक है, तो यहाँ पे अब हमें क्या पता चलता है बच्चा, आपको पता चलेगा कि देन Bipin Babu सडनली थॉट ऑफ दिनेश मुखर्जी. Bipin Babu फटाक से सोच लेते हैं दिनेश मुखर्जी कि क्या पता कुछ तो पता होगा. द मैन हैड सेड दैट दिनेश मुखर्जी वॉज इन रांची एट द सेम टाइम, है ना, तो इससे बात कर लेते हैं. अब जो है ये मेरी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा या फिर नहीं, ये तो बाद में ही पता चलेगा. सो ही जस्ट आस्क सेम कि भैया तुम्हें कुछ 1958 के घटना के बारे में पता है या नहीं. ओके, ऑन दैट नोट दिस पार्ट टू गेट्स ओवर. ओके, आई नो यू गाइज आर सुपर एक्साइटेड टू नो वॉट इज गोइंग टू हैपन नेक्स्ट द नेक्स्ट लाइक द नेक्स्ट मिनट, बट यू गॉट टू वेट फॉर द नेक्स्ट पार्ट टू अराइव एंड टू द नेक्स्ट पार्ट टू कम टू यू and to get through you. But till then, just I personally don't want to keep you stranded, leave you at stranded. So just make sure that you revise and just get the, you know, nerve of this very topic as to what this topic is all about. जैसे फ़ोन होगा, फ़ोन पे कॉन्वर्जेशन होगी, एंड व्हाट आर द ऑड्स, व्हाट विल दिनेश मुखर्जी रिस्पॉन्ड इन अकॉर्डेंस टू द क्वेस्ट बीइंग आस्क्ड बाय Bipin. दिस ऑल ऑफ दिस विल बी आंसर्ड इन अ जिफी, बट टिल द टाइम जस्ट ब्रश अप विद योर टॉपिक एंड कॉन्सेप्ट्स. ओके, थैंक यू सो मच फॉर हियरिंग मी आउट एंड लिसनिंग मी आउट. डोंट फॉरगेट टू डाउनलोड द अन अकेडमी ऐप बच्चा. द ऐप इज एब्सोल्यूटली फॉर फ्री एंड इज अवेलेबल बोथ ऑन गूगल प्ले एज वेल एज ऑन ऐप स्टोर. डोंट ट्राई टू ट्राई दीज फीचर्स फॉर फ्री एज वेल. ओके, जो भी मैंने आपको लेटेस्ट सब्सक्रिप्शन के बारे में बताया, आस्क अ डाउट के बारे में बताया, बग्स बाउंटी के बारे में बताया, कॉम्बैट स्कॉलरशिप के बारे में बताया, और प्लस क्लासेस, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन क्लासेस के बारे में बताया, सब कुछ आपको जो है बेटा यूट्यूब के अलावा, स्पेशल के अलावा, प्लस अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे ये सब कुछ मिलेगा, जिसमें आपको फ्री कोर्सेज भी मिलते हैं, पेड भी मिलते हैं. बट इफ यू आर मोर इंट्रीग्ड एंड इंटरेस्टेड इन टेकिंग सेशंस फ्रॉम यूट्यूब फॉर फ्री, देन देयर इज एब्सोल्युटली लाइक देन आल्सो इवन बेटर. हमें कोई एतराज़ नहीं है किसी भी बात से, बट इफ यू आर समवन हु हैज़ ऑलवेज रिलाइड अपॉन कोचिंग्स एंड ट्यूशंस, देन नाउ इज द टाइम टू टेक अ प्लंज एंड स्विच टू ई लर्निंग.
apps and platforms like Unacademy. Okay, don't forget to like in the end we do have a call to action don't forget to like let you know and ensure that don't forget to like, share and subscribe to the Unacademy channel. The channel is named by Class Apart. Okay, just do that and I will see you next time. Also ensure to share this very session as well just so more people could join in. Okay, chalo fir next class mein milte hain next topic ke saath. Bye bye, take care.